बोट्स एंड स्ट्रीम, दो गो टॉपिक्स आज कवर कर लेंगे, बोट्स एंड स्ट्रीम करेंगे और एक तो बिजनेस शेयर वाला कवर कर लेंगे, ठीक है। जल्दी जल्दी, फिर भी फॉर्मूला पे नहीं जाएंगे, कॉमन सेंस पे। बोट और स्ट्रीम क्लास जूनियर क्लासेस नहीं किए हो ना? अरे हाँ ना बोलो, भूल गए? मतलब हम तुमको बैठ के पूछ रहे क्या, किए तो हो ना? स्ट्रीम का मतलब हुआ धारा, स्ट्रीम का मतलब धारा, मतलब प्रवाह है ना, नदी का स्ट्रीम, ठीक है। तो उसका एक तो स्पीड होगा, तो नदी का स्ट्रीम अगर मान लो कुछ है, एक से मान लो, और इस पे कोई बोट चल रहा है, उसका अपना स्पीड होगा, मान लो स्पीड का यूनिट 1 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ठीक है। तो और बोट का जो स्पीड है y मीटर पर सेकेंड, वो स्टिल वाटर में है, मतलब स्थिर पानी में, नदी में नहीं, तालाब में। तालाब में अगर उसका स्पीड y मीटर पर सेकेंड है, तो यहां दो तरह का धारा होगा, एक तो डाउन स्ट्रीम, एक तो अपस्ट्रीम। किसके लिए? बोट के लिए। किसके लिए? बोट के लिए। तो डाउन स्ट्रीम में बहाव के साथ जाना, तो उस स्थिति में डाउन स्ट्रीम में इसका स्पीड ऐड हो जाएगा। तो डाउन स्ट्रीम में कितना स्पीड हो जाएगा? डाउन स्ट्रीम में इसका स्पीड हो जाएगा x प्लस y किलोमीटर पर आवर, मीटर पर सेकंड लिख रहे क्या यहाँ? तो हम लोग का आदत है किलोमीटर पर आवर लिखने का, आदत है ये नहीं है, यहाँ सब किलोमीटर पर आवर में ही होगा, तुम लोग फिजिक्स पढ़ाने का आदत है ना। किलोमीटर पर आवर पे, ठीक है। ये किसका है? स्ट्रीम का। तो डाउन स्ट्रीम का मतलब हुआ कि बहाव के साथ, और अप स्ट्रीम का मतलब बहाव के अगेंस्ट, ठीक है। एक होगा अप स्ट्रीम, 2-3 सवाल लगा लेंगे। अप स्ट्रीम में x माइनस वाई किलोमीटर पर आवर, x माइनस वाई किलोमीटर पर आवर, 2-3 सवाल लगा लेंगे, तुमको और कोई ये नहीं है। थोड़ा सा क्लास 12 का बच्चा है, एकदम बहुत जबरदस्त तुम लोग का ब्रेन डेवलप कर गया है अभी, ओके। तो अप स्ट्रीम में स्पीड ऐड हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम में स्पीड माइनस हो जाएगा, ठीक है। ऑब्वियसली यहां पर जो है जनरली देखा गया है कि बोट का स्पीड कम होगा, स्ट्रीम का स्पीड, सॉरी, बोट का स्पीड ज्यादा होगा, स्ट्रीम का स्पीड कम होगा। बोट का स्पीड ज्यादा होगा, स्ट्रीम का स्पीड कम होगा, ठीक है। अच्छा, चलिए हम लोग रैंडमली सवाल चूज करते हैं। पेज नंबर 24 पे आ जाइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2, ए मैन रोज 15 किलोमीटर अप स्ट्रीम एंड 25 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम इन 5 आवर्स, ठीक है। व्हाट इज द स्पीड ऑफ द करंट, ठीक है। तो स्पीड ऑफ द करंट हम x मान लिए, जिसे हमें निकालना है। स्पीड ऑफ द करंट को हम लोग मान लिए x, स्पीड ऑफ करंट इक्वल टू x किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और स्पीड ऑफ मैन, जिसका रोइंग स्पीड है, लैंग्वेज थोड़ा सा अपने से सुधार लेना, हम तो यहां जल्दी जल्दी करने के चक्कर में लैंग्वेज वो सब नहीं लिख रहे, तो वो थोड़ा सा तुम लोग सुधार के लिखना, ठीक है। हाँ, स्टेप बाय स्टेप बढ़िया से, जैसे हमने कहाँ लिखा, स्पीड ऑफ मैन थोड़ी है, स्पीड ऑफ मैन दैट कैन रो, ठीक है। रोइंग स्पीड उसका जो है वो है, मैन का तो स्पीड है नहीं। तो हम तो तुमको चाह रहे कि तुम समझ लो चीज को, फिर आगे अपने से कर लोगे। समझना, तुम अगर समझ लियो तो आगे का काम तो उतना कठिन है नहीं, ठीक है। तो स्पीड ऑफ करंट x और मैन का जिस स्पीड से वो रो कर सकता है वो y मान लिया। तो डाउन स्ट्रीम में उसका स्पीड कितना हो जाएगा बाबू? डाउन स्ट्रीम में स्पीड कितना हो जाएगा? अभी तो बोले क्या होगा रे? डाउन में प्लस होगा। कौन बोला? डाउन में बहाव के साथ x प्लस वाई किलोमीटर पर आवर।
और अप स्ट्रीम में स्पीड कितना हो जाएगा, y माइनस एक्स। ठीक है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग्स ए मैन कैन रो अपस्ट्रीम में 15 और डाउनस्ट्रीम में 25। यहां पर 15 है, यानी y माइनस एक्स इक्वल टू उसका स्पीड कितना हो गया, अपस्ट्रीम में 15 है। 15 कितना में, 5 घंटा में, तो 1 घंटा में कितना हो जाएगा, 15/5, यानी एक इक्वेशन तुम्हारा निकल गया y माइनस एक्स इक्वल टू 3 किलोमीटर पर आवर। और क्या दिया हुआ है दूसरा में, डाउन स्ट्रीम में इसका स्पीड है 25, यानी x प्लस वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, 25/5। डाउन स्ट्रीम में क्या बोल रहा है वो, 25 किलोमीटर चलता है 5 घंटा में, डाउन स्ट्रीम में 25 किलोमीटर 5 घंटा में, तो स्पीड कितना हो जाएगा, 25/5, स्पीड 25 कोई डाउट नहीं है। तो दूसरा इक्वेशन तुम्हारा निकल गया x प्लस वाई इक्वल टू 5। ठीक है। अब ये दोनों इक्वेशन निकल गया है ना, इन दोनों इक्वेशन को अगर ऐड कर देंगे तो y कैंसिल हो जाएगा, सॉरी x और x कैंसिल हो जाएगा, x और x कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, 2y। दोनों को ऐड करेंगे तो 2y, और उधर ऐड करेंगे तो 5 + 3 कितना हो जाएगा, यानी y इक्वल टू कितना निकल गया, 4 किलोमीटर पर आवर। y का क्या स्पीड है, मैन का स्पीड है y। ठीक है। जिस स्पीड से वो रो कर सकता है इन स्टील वाटर, जिस स्पीड से वो रो कर सकता है इन स्टील वाटर। लेकिन निकालना तुम्हारा स्पीड ऑफ करंट पूछा है ना रे, x निकालना है तो निकाल दो, किसी एक इक्वेशन में पुट कर दो, इस इक्वेशन में पुट करो, x प्लस y का वैल्यू 4 इक्वल टू 5, तो x का वैल्यू कितना निकल गया, 1 किलोमीटर पर आवर। यही तो पूछा था। ठीक है, कि व्हाट इज द स्पीड ऑफ करंट, तो निकल गया। ओके, नोट इट डाउन, करते हैं सांद्रा सॉल्यूशन। लेट स्पीड ऑफ बोट इन स्टील वाटर बराबर x किलोमीटर पर आवर। सांद्रा, तो स्पीड ऑफ बोट इन डाउन स्ट्रीम कितना हो जाएगा, x + 3, क्योंकि स्ट्रीम का 3 दिया हुआ है, स्ट्रीम का 3। स्पीड ऑफ बोट इन अपस्ट्रीम कितना हो जाएगा, x - 3, क्योंकि दिया हुआ है, बराबर। तो उसको टाइम ऑफ बोट टू इन डाउन स्ट्रीम उसको जाने में समय कितना लगा होगा, डाउन स्ट्रीम में जाने में समय कितना लगा होगा, 12 किलोमीटर गया है तो 12/x + 3 होगा। डाउन स्ट्रीम जाने में समय कितना लगा होगा, 12/x + 3। ठीक है, क्योंकि डिस्टेंस 12 है, 12 किलोमीटर गया, 12 किलोमीटर लौटा, तो जाने में कितना समय लगेगा, 12/x + 3। x + 3 स्पीड है उसका, और स्पीड सॉरी टाइम, ये है टाइम ऑफ बोट इन अपस्ट्रीम कितना हो जाएगा, 12/x - 3 होगा। जाने में समय लगा 12/x + 3, आने में 12/x - 3। समझने में दिक्कत है कुछ, नहीं ना। अब बोला ये जो गया और आया इसमें टोटल टाइम लगा 3 घंटा, तो पुट कर देंगे इक्वेशन में, इक्वेशन सॉल्व कर देंगे, हमारा हो जाएगा। क्या दिया हुआ है, तो इक्वेशन क्या बना, 12/x + 3 + 12/x - 3 इक्वल टू कितना हो जाएगा, समय कितना लिया है, 3 घंटा लिया है, यही ना, इन 3 आवर्स। ठीक, तो 12 कॉमन लेके इधर लेके आएंगे तो हो जाएगा 1/x + 3
प्लस 1/x माइनस 3 इक्वल टू 3/12, दैट इज 1/4। ठीक है, तो इधर एलसीएम लेंगे तो x प्लस 3 x माइनस 3 का एलसीएम हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस 9। कोई दिक्कत है? x प्लस 3 इंटू एक्स माइनस 3 एलसीएम हो गया, दैट इज एक्स स्क्वायर माइनस 9। और एक्स स्क्वायर प्लस 3 से अगर इसको डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा? x माइनस 3, और इसको डिवाइड करेंगे तो बचेगा प्लस x प्लस 3 कैंसल, विच इज इक्वल टू 1/4, विच इज इक्वल टू 1/4। इधर आ जाते हैं, इसको मिटा देते हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने से न्यूमरेटर में क्या है 2x, और 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? ये 8x, और ये उधर जाएगा तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस 9। सो एक्स स्क्वायर माइनस 8x माइनस 9 इक्वल टू 0। ठीक है, ये 9 1 जा 9 कर देंगे और माइनस में है तो 8 आ जाएगा, यानी इसको अगर फैक्टराइज करेंगे तो मेरा आ जाएगा x माइनस 9 इंटू एक्स प्लस 1, यही ना रे, एक्स स्क्वायर माइनस 9x माइनस 9 प्लस x, यही फैक्टराइज होगा, विच इज इक्वल टू 0। अब x माइनस 9 इक्वल टू 0 एंड x प्लस 1 इक्वल टू 0। x प्लस 1 इक्वल टू 0 करेंगे तो नेगेटिव आ जाएगा, लेना नहीं है। x माइनस 9 इक्वल टू 0 करेंगे, x इक्वल टू 9, चेक कर लो आंसर। x माइनस 9 इक्वल टू 0 होगा, यानी x इक्वल टू 9 किलोमीटर पर आवर। चलो क्वेश्चन नंबर 4 यहां पर है। देयर आर 2 पाइप्स A and B together can fill a tank in 10 minutes. टूगेदर 10 मिनट्स में फिल कर सकता है। टूगेदर किस में कर सकता है? 2 पाइप्स A and B, A and B together can fill the tank in 10 minutes। मिल गया तुम लोग का सवाल? Yes, sir. अच्छा, फिर क्या दिया हुआ है? इफ A टेक्स 15 मिनट्स, A कितना समय ले रहा है? A फिल कर सकता है 15 मिनट्स, ऑब्वियसली ज्यादा टाइम लेगा अकेले। और B A टेक्स 15 मिनट्स लेस देन B, तो A टेक्स हम लेते हैं, B टेक्स हम लेते हैं X। B X मिनट में फिल कर सकता है, तो A कितना मिनट में फिल करेगा? X माइनस 15 मिनट में फिल करेगा। ठीक है, फाइंड द टाइम टेकन बाय द पाइप B टू फिल द टैंक अलोन इफ A टेक्स 15 मिनट लेस देन B। चलो ठीक है ना? ओके, B X मिनट में फिल कर सकता है, A X माइनस 15, ये तो सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना है। A कैन फिल इन 15 मिनट्स लेस दे। अब हमें निकालना है कि B अकेले कितना देर में ये टंकी को फुल करेगा। हम दोनों निकाल सकते हैं। अब A अकेले कितना देर में फिल करेगा और B अकेले, ठीक है, दोनों हम लोग निकाल सकते हैं। तो देखिए तरीका देखिए, ठीक, ये क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है, एक टंकी है जो A और B, दो को टैप है जो 10 मिनट में फिल कर सकता है। B को अगर अकेले फिल करने देगा तो जितना समय लगेगा उस टंकी को फिल करने में, A को उससे 15 मिनट कम लगेगा उस टंकी को अकेले फिल करने में। ओके, तो पूछा है कि B कितना देर में अकेले ये टंकी को फिल करेगा, यही क्वेश्चन है। आगे हम लोग सॉल्यूशन पे आते हैं। ओके, सॉल्यूशन में आते हैं। तो B in X minute fill one part,
x मिनट में कितना पार्ट फिल करता है? एक टंकी को फिल करने का मतलब 1 पार्ट को फिल करना। सो B in 1 minute fill 1/x पार्ट। ठीक है बाबू रे, सीरियस रहो। A in x minus 15 minute fill 1 part। A in 1 minute fill 1/x minus 15 पार्ट। कोई दिक्कत है? x मिनट में जब एक पार्ट फिल करता है तो 1 मिनट में 1/x पार्ट फिल करेगा। कोई काम कंप्लीट करने का मतलब काम का 1 पार्ट कंप्लीट करना, पूरा होल को कंप्लीट करने का मतलब उसका क्या हुआ? वो काम का 1 पार्ट को कंप्लीट करना। चलिए, तो 1 मिनट में कितना फिल हो रहा है? ए और बी टुगेदर, ए प्लस बी टुगेदर इन 1 मिनट कितना पार्ट फिल करेगा? 1/x प्लस 1/x माइनस 1 मिनट में इतना पार्ट फिल करेगा। इसको एलसीएम लेकर निकाल लेते हैं। x इंटू एक्स माइनस 15, x माइनस 15 प्लस x। तो कितना आ जाएगा? 2x माइनस 15 बाई x इंटू एक्स माइनस 15 पार्ट। 1 मिनट में दोनों मिलकर कितना पार्ट फिल किया? इसको 1 मिनट में कितना फिल किया? 2x माइनस 15 डिवाइडेड बाई x इंटू एक्स माइनस 15। फाइन। हाँ ठीक है। तो अब देखिए थोड़ा सा ही बचा हुआ है। अब इसको पलट के लिखते हैं। इतना पार्ट फिल करता है 1 मिनट में। इतना पार्ट फिल करता है 1 मिनट में, यानी 2x माइनस 15 बाई x इंटू एक्स माइनस 15। इतना पार्ट, अभी तो यहां हमको क्या निकला? 1 मिनट में इतना पार्ट फिल होता है। तो अब क्या होगा? इतना पार्ट फिल होता है 1 मिनट में। और कोई भी टंकी फिल होने का मतलब क्या? कितना पार्ट फिल होना? एक टंकी फुल होने का मतलब उसको कितना पार्ट होना? 1 पार्ट। तो 1 पार्ट फिल होने में, इतना पार्ट फिल होने में 1 मिनट। तो 1 पार्ट फिल होने में कितना समय लगेगा? इसको पलट देंगे। x इंटू एक्स माइनस 15 बाई 2x माइनस 15। कैसे आया? 1 डिवाइडेड बाई ये होगा। तो 1 डिवाइडेड बाई ये क्वांटिटी का मतलब क्या हुआ? डिनोमिनेटर में 1 बाई है तो मतलब क्या? डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर वाला ऊपर चला जाएगा। तो डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में x इंटू एक्स माइनस 15 था तो वो ऊपर चला गया। ये तो सिंपल मैथ्स का पार्ट है। जब इतना पार्ट 1 मिनट में फिल होता है तो एक पार्ट कितना मिनट में फिल होगा? इसका पलट के लिख दिए, इतना मिनट। और इसी का वैल्यू दिया हुआ है 10 मिनट। एक पार्ट फिल होने में कितना समय लग रहेगा? टुगेदर में 10 मिनट। तो यही जो चीज है 10 मिनट दिया हुआ है, तो इसको 10 के साथ इक्वल कर लेंगे तो x निकल जाएगा। तो एक्स स्क्वायर माइनस 15x, इन दोनों को मल्टीप्लाई किए तो क्या आया? एक्स स्क्वायर माइनस न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में क्या आया? 2x माइनस 15 व्हिच इज इक्वल टू 10। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा, इसको सॉल्व करना है हमको। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस 15x इक्वल टू 10 इंटू 2x 20x माइनस 150। ये सबको इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा? एक्स स्क्वायर, ये माइनस 20x हो जाएगा तो माइनस 35x हो गया। ठीक है। और 150 इधर आएगा तो प्लस 150 हो जाएगा विच इज इक्वल टू 0। 35 को ऐसा तोड़ो कि ऐड करने से, सॉरी 150 को ऐसा तोड़ो कि ऐड करने से 35 हो जाए। कैसे कैसे तोड़ोगे बताओ?
तो इसको जब तोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, x 30 आएगा और x, यानी इसको फैक्टराइज करेंगे तो क्या हो जाएगा, x माइनस 30 इंटू एक्स माइनस 5 इक्वल टू, यानी x 30 हो सकता है, x माइनस 30 इक्वल टू 0 और x माइनस 5 इक्वल टू 0, x माइनस 30 इक्वल टू 0 का मतलब x इक्वल टू 30 और x इक्वल टू 5। ठीक है, तो 5 को तो इग्नोर करेंगे क्योंकि दोनों मिल के 10 मिनट में कर रहा है, तो ठीक है, अकेले 5 मिनट में थोड़ी कर पाएगा। 50 आ जाता तो दोनों को चेक करते, दोनों लिखते, 5 की जगह 50 आता ना तो दोनों आंसर लिख देते, दोनों आंसर होता। तो इसीलिए पॉसिबल वाई नहीं करेगा। तुम जो बोल रहे हो ना पॉसिबली, तुम्हारा दिमाग में माने अजीब अजीब चीज आ सकता है, तो आंसर अजीब अजीब नहीं आ सकता है। तुम खुद कह रहे हो कि वो कैसे सर, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, तो आंसर ही नहीं आएगा। जब पॉसिबल नहीं है तो वो क्या आंसर आएगा, 5 तो हो नहीं सकता है क्योंकि दोनों मिलके 10 मिनट में कर रहा है, तो अकेले 5 मिनट में नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, जाहिर सी बात है x का वैल्यू 30 होगा, यानी x कौन है, b इसको 30 मिनट में फिल करेगा। a अगर पूछता तो a कितना मिनट में फिल करता, 15 मिनट में, क्योंकि 30 - 15 a, तो b कितना देर में फिल करेगा इसको, 15 मिनट्स में। कॉमन सेंस रहेगा, बन जाएगा। चेक करो आंसर।